यहाँ क्या कर रही हो? और चिंटुआ कहाँ है? अरे पापा, चिंटुआ बिल्ली के बच्चे को बचाते बचाते उस कुएं में गिर गया है। क्या? बचाओ! अरे चिंटुआ के पापा, उस कुएं में से तो चिंटुआ के चिल्लाने की आवाज आ रही है। हाँ, मैंने भी सुना। अब जल्दी चलो, वहाँ पुलिस चिंटुआ को बचाते हैं। अरे पापा, उस कुएं के पास मत जाओ। वहाँ पर एक बहुत ही जहरीला सांप है, वो आप लोगों को काट लेगा। मैं किसी सांप वाप से नहीं डरता। चल पुलिसवा, चिंटू को बचाते हैं। लेकिन मुझे सांपों से डर लगता है, मैं उस कुएं के पास नहीं जाऊंगा। अरे हम मोटरसाइकिल पर हैं, वो सांप हमें नहीं काट पाएगा। अरे हाँ, मैं तो ये भूल ही गया था। चलो अब मैं नहीं डरूंगा उस सांप से। अरे वहाँ मत जाओ पापा, वो सांप आपको काट लेगा। चिंकिया, अरे तू कहाँ मर गई रे? जल्दी से रस्सी वस्सी फेंक कुएं में, मैं डूब रहा हूँ। अरे बाप रे, ये तो ग्रीन माम्बा है चिंटुआ के पापा। ये ग्रीन माम्बा क्या होता है? अगर इसने तुम्हें काट लिया तो तुम बस 5 मिनट में ही टैग बोल जाओगे। मुझे बचा ले रे चिंकिया। मैं आ गया हूँ चिंटू। तुम थोड़ी देर और तैरते रहो, मैं तुम्हें बचा लूंगा। पापा आप आ गए? हाँ, मैं आ गया हूँ चिंटू। तो जल्दी मुझे और इस बिल्ली के बच्चे को बचाओ पापा। बस इस जहरीले सांप को भगाकर हम तुम्हें बचाते हैं। हुई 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 हुई, चल यहाँ से भाग जा और जंगल में चला जा। अरे दादा, ये तो कूदता भी है चिंटुआ के पापा। अब कैसे भगाएं इसे और चिंटुआ को बचाएं? रुको, डंडे से मारकर भगाता हूँ सांप को। देखो वहाँ पर है डंडा, जाओ जाकर ले लो उसे। चल भाग जा, नहीं तो डंडे से मार दूंगा सांप के बच्चे। अरे पापा, क्या कर रहे हो? इतना देर हो गया, कब बचाओगे मुझे? डूब जाऊंगा तब। नहीं नहीं, डूबना मत, तैरते रहना। अब तू देख सांप के बच्चे, तुझे डंडे से मारता हूँ। अरे तू बार बार बच कैसे जा रहा है बे? उसके मुंह पे मारो चिंटुआ के पापा। अब बच के दिखा। मुझे बचा ले पुलिसवा इस सांप से। और मारो सांप को। अब भागते रहो, रुकना मत, नहीं तो हमेशा के लिए रुक जाओगे। अबे जल्दी कुछ कर कमीना पुलिसवा। मैंने कहा था कि मत जाओ कुएं के पास। अरे अब तुम क्यों भाग रहे हो? सांप को बिल्ली ने दूर फेंक दिया है। क्या? अब आ जाओ, चिंटू को बचाते हैं। हाँ हाँ, आता हूँ। लेकिन तुम अब उसे कुएं में से निकालोगे कैसे? ये कुआं तो बहुत गहरा है। इस डंडे से निकालूंगा उन्हें। चिंटू, इस डंडे को कस के पकड़ लो, मैं तुम्हें बाहर खींच लूंगा। मैंने डंडे को पकड़ लिया है पापा, अब हमें ऊपर खींच लो। अरे पहले तुम उस बिल्ली के बच्चे को भी पकड़ लो, इस तरह तुम दोनों एक साथ बाहर निकल जाओगे। ठीक है, पकड़ता हूँ उसे भी। अबे वो बिल्ली का बच्चा, तुम दम लगा के कूदो, मैं तुम्हें पकड़ लूंगा। अब खींचो पापा, मैंने बिल्ली के बच्चे को पकड़ लिया है। ठीक है, खींचता हूँ। या! अरे चिंकी, अब यहाँ आ जाओ, सांप भाग गया। अब तो सब बच गए, चलो अब घर चलते हैं। हाँ हाँ, जल्दी चलो। अरे वो बिल्ली का बच्चा कहाँ चला गया? लगता है वो कुएं में डूब गया। चलो, मजा आ गया, अब घर चलता हूँ। मजा आ रहा है बिल्ली के बच्चे
इस कार की सवारी करते हुए। अरे चिंटू आगे देखो, एक बिलोटा हमारी तरफ आ रहा है। लगता है वो इन बिल्ली के बच्चों का पापा है। अरे ये भी कार में बैठ गया, ये बिलोटा ही इनका पापा है। पहले बुलडोजर से तो बच जाओ, उसके बाद ट्रेन की सवारी करना। अरे तू फिर आ गया? हाँ मैं आ गया अपना बदला लेने उस कमीनी बिल्ली से। लेकिन अब हम तुम्हें इस बिल्ली के बच्चे को ले जाने नहीं देंगे। तुम क्या तुम्हारे फरिश्ते भी नहीं रोक पाएंगे मुझे अपना बदला लेने से। और तेज कार को भगाओ चिंटू, नहीं तो हमारी कार को वो कमीना सुपर हीरो कुचल देगा। हाँ देखो अब कितना तेज भगाता हूँ, वो हमारी कार को नहीं पकड़ पाएगा। अच्छा तो तेज भागकर मुझसे बचना चाहते हो? अभी रुको, पावर वाला पेट्रोल डालता हूँ बुलडोजर में। चिंटू वो सुपर हीरो को उस बुलडोजर में पेशाब कर रहा है। लगता है वो हमसे हार गया। क्या? अरे वो हारा नहीं, अब वो बुलडोजर को कार से भी तेज भगाएगा। अरे चिंटू आगे देखो, मम्मी है। क्या? अब कार को जल्दी रोको, नहीं तो हमारी मम्मी को कार से ठोकर लग जाएगी। अगर कार को रोक दिया तो वो सुपर हीरो हमें बुलडोजर से कुचल देगा। अब बच के दिखाओ, अब ये बुलडोजर तुम्हारे कार से भी तेज भाग रहा है। तो मम्मी को कैसे बचाए चिंटू? अरे मम्मी, ओ मम्मी, रोड पर से हट जाओ, कार से ठोकर लग जाएगा आपको। अरे मम्मी को तो सुना ही नहीं दे रहा, लगता है अब मम्मी को ठोकर लग जाएगी। अरे ओ मम्मी, आगे से हट जाओ। अरे चिंकिया की आवाज, चिंकिया कहाँ है तू? पीछे देखो। अरे कार को रोको और घर चलो। अरे मम्मी भागो, ये कार नहीं रुक सकता। क्या? अरे कमीनो, कार को रोको, मुझे क्यों मारना चाहते हो हरामखोरो? अरे मम्मी हम आपको मारना नहीं चाहते हैं, बल्कि पीछे वो सुपर हीरो हमें बुलडोजर से मारना चाहता है। लेकिन वो तुम्हें क्यों मारना चाहता है? अरे मम्मी बड़ी ही लंबी कहानी है, बाद में बताऊंगा आपको, तब तक भागती रहो। अब ये देखो। चिंटू तुम कार को इतनी तेज भगा रहे हो कि कार हवा में ही उड़ने लगा। अरे चिंकी हमारी कार उड़ नहीं रहा, वो कमीना सुपर हीरो हमें बुलडोजर से ऊपर उठा दिया है। अरे कार कहाँ चली गई और ये बुलडोजर कहाँ से आ गया? लगता है ये कोई भूत है, कभी बुलडोजर तो कभी कार बन जा रहा है। आलतू जलाल तू आई बला को टाल तू, आलतू जलाल तू आई बला को टाल तू। अबे मम्मी ये कोई भूत नहीं है, ऊपर देखो। अब तुम सबको एक साथ फेंकूंगा बुलडोजर से। नहीं नहीं सुपर बाबू, मेरे बच्चों को मत फेंकना, नहीं तो उनको बहुत चोट लग जाएगी। और जो इस बिल्ली ने मुझे काटा है उसका क्या? अभी तक दर्द हो रहा है उसका। अरे तो माफ कर दे इस बिल्ली को, माफ। अब तुम सबको साफ करूंगा। ये लो, बचाओ। नहीं, ये बिल्ली मर चुकी है। नहीं नहीं मम्मी, ये मरी नहीं है। इस बिल्ली को लेकर हम हॉस्पिटल जाएंगे और ये ठीक हो जाएगी। ये बिल्ली मर गई है, अब ये कभी जिंदा नहीं हो पाएगी। अरे मम्मी तुम भी आकर हमारी मदद करो कार हटाने में, हमसे हट नहीं पा रहा। ठीक है चलो एक साथ कार को हटाते हैं। चलो अच्छा हुआ वो बिल्ली मर गई, अब जाके मेरा बदला पूरा हुआ है। ये कार तो बहुत भारी है, उठ ही नहीं पा रहा, अब ये बुलडोजर से ही उठ पाएगा। चिंटू देखो बिल्ली अभी
जिंदा है। मैंने कहा था ना कि बिल्ली मरी नहीं है। देखो मम्मी, ये जिंदा है, लेकिन अगर कार को जल्दी नहीं हटाए तो ये मर जाएगी। अरे ओ सुपर हीरो, बुलडोजर से कार को हटा देना। नहीं, मैं नहीं हटाऊंगा, मैं तो जा रहा हूँ। वो कमीना तो चला गया, अब क्या करे मम्मी? चिंकी, तुम जाके डॉक्टर को लेकर आओ। मैं और चिंटू कुछ उपाय सोचते हैं इसे हटाने के लिए। ठीक है मम्मी, मैं अभी डॉक्टर को लेकर आती हूँ। तुम्हें कुछ नहीं होगा बिल्ली, चिंकी गई है डॉक्टर को बुला कर लाने के लिए। तुम ठीक हो जाओगी। अरे चिंटू, तुम जाओ और अपना टेम्पो लेकर आओ। अब टेम्पो से ही कार को हटाएंगे। ठीक है मम्मी, मैं अभी लेकर आता हूँ टेम्पो को। बच्चों, रोओ मत, हम तुम्हारी मम्मी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, जल्दी बाहर आओ, बहुत जरूरी काम है तुमसे। अबे ओ डॉक्टरवा, सुनाई नहीं दे रहा है क्या? जल्दी बाहर निकल कमीना। अरे कौन बदतमीज है जो मुझे इतना गाली दे रहा है? अरे चिंकी, लेकिन तू मुझे गाली क्यों दे रही है? अरे डॉक्टर साहब, जल्दी चलिए, उन बिल्लियों की माँ कार के नीचे दब गई है, उसको बचाना है। अरे तो जल्दी चलो, उसे बचाना बहुत जरूरी है, नहीं तो उसके छोटे छोटे बच्चे उसके बिना नहीं जी पाएंगे। पापा, जल्दी टेम्पो को मुझे दे दो, बहुत जरूरी काम है। चुप कर, सुबह से इसको साफ करके चमकाया हूँ, मैं तुझे ले जाने नहीं दूंगा। अरे पापा, समझ क्यों नहीं रहे हो? बहुत जरूरी है टेम्पो को ले जाना। नहीं, इसको साफ किया हूँ अपने ससुराल ले जाने के लिए। पापा, वो देखो हाथी। कहाँ हाथी है, कहाँ हाथी है? अरे यहाँ तो कोई भी हाथी नहीं है। अरे रुक जा कमीना कहीं का, उसे मैं अपने ससुराल ले जाऊंगा। लेकर भाग गया कमीना, अब मैं अपने ससुराल कैसे जाऊं? अरे इसकी हालत तो बहुत खराब है, जल्दी कार को हटाना पड़ेगा। मैं आ गया टेम्पो लेकर। अब कार को जल्दी हटा चिंटू, सब हट जाओ वहाँ से। अब ये लो। अरे मम्मी, अब ये बिल्ली उठ क्यों नहीं रही है? लगता है इसको बहुत ज्यादा चोट लग गई है, इसके दोनों पैर टूट चुके हैं। अरे तो फिर ये चल भी नहीं पाएगी। इसके पैरों का प्लास्टर करना पड़ेगा, तब ये चल पाएगी। लेकिन ये तो बहुत रो रही है, दर्द हो रहा होगा इसीलिए रो रही है। रुको, दर्द कम करने वाला इंजेक्शन लगा देता हूँ, तब ये नहीं रोएगी। रुको, मैं पकड़ती हूँ, तुम इंजेक्शन लगाओ। अब ले चलो इसे मेरे हॉस्पिटल। हाँ, सब आ जाओ टेम्पो में। अरे रुको, मैं छूट गया। अरे डॉक्टर कहाँ रह गया? वो तो टेम्पो में है ही नहीं। टेम्पो में नहीं, टेम्पो के ऊपर हूँ। तू मुझे ही वहाँ छोड़कर आ रहा था। ये सब छोड़ो और इसका इलाज करो। लेकर चलो हॉस्पिटल के अंदर। उसे सुला दो इस बेड पे और तुम सब जाके वहाँ बैठ जाओ, मैं इसका इलाज करता हूँ। अब ये कहाँ जा रहा है?